क्या तुमने सोचा किसी को उबासी लेते हुए देख के हमें भी उबासी क्यों आती है? भाई इसीलिए तो इसे कॉन्टेजियस योनिंग कहते हैं, मतलब संक्रामक उबासी है भी संक्रामक भाई, वायरस की तरह फैल जाते हैं। और ये होता है हमारी एम्पैथी सिस्टम की वजह से। हम सामने वाले का इमोशंस फील करते हैं और बिना कुछ समझे उसे कॉपी भी कर लेते हैं। जैसे कोई अगर तुम्हारे सामने हंसेगा तो तुम्हें हंसी आएगी, अगर कोई रोएगा तो तुम्हें रोना आएगी, अगर कोई उबासी लेगा तो तुम्हें उबासी भी आएगी। ठीक वैसे ही मतलब ये एक तरह का इमोशनल कनेक्शन है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये सिर्फ कुछ स्मार्ट एनिमल्स जैसे इंसान और चिंपैंजीज में होता है। और बताओ तुम्हें इस वीडियो देखकर उबासी आया कि नहीं? अगर नहीं आया तो नाम लिख देना बस, देखता हूँ कौन इमोशनल नहीं होता।